हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ब्यूटीफुल मॉमीज। मैं फिर से हाजिर हूँ एक अनदर वीडियो के साथ। और ये वीडियो स्पेशली आप लोग के बहुत हेल्पफुल होने वाली है, बहुत काम आने वाली है। आज मैंने वीडियो बनाई है इस टॉपिक के ऊपर कि अगर आपको प्रेगनेंसी में कोल्ड हो रहा है, कफ हो रहा है, यानी कि जुकाम की प्रॉब्लम हो रही है, तो किन चीज़ों को नहीं करना चाहिए और क्या मेडिसिन लेना सेफ होता है ऐसे में, ये सारी बातें आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा और ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि मैं कुछ बातें बहुत इंपॉर्टेंट आपको बताने जा रही हूँ। कुछ मैं अपना आप लोग के साथ पर्सनल शेयर करने जा रही हूँ जो आप लोग को बहुत हेल्पफुल होने वाला है, जो आप लोग के बहुत काम आने वाला है। सो वीडियो की स्टार्टिंग करूँ उससे पहले आप लोग को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और कमेंट और शेयर जरूर करना ही करना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि जुकाम की प्रॉब्लम हो रही है तो किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहली बात, प्रेगनेंसी में जुकाम होना नॉर्मल है। कई बार वेदर चेंज होता है या ठंड होती है तो उस टाइम जुकाम हो जाते हैं। और जुकाम इसलिए भी हो जाता है आपको क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम बॉडी में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, तो ऐसे में कोल्ड होना तो बहुत ही नॉर्मल सी बात है। बट अगर कोल्ड को शुरू में ही ठीक कर लिया जाए तो ज़्यादा बेटर है। अगर ज़्यादा बढ़ जाए तो आपको बहुत दिक्कत कर सकती है। ऐसा नहीं है कि आपके बेबी को कोई दिक्कत होगी, आपके बेबी को कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आपको तो दिक्कत होगी। नहीं है कि आपके बेबी को कोल्ड से दिक्कत होगी, आपके बेबी को कोल्ड से दिक्कत नहीं होगी, आपको दिक्कत होगी। लेकिन आप उस कोल्ड को ठीक करने के लिए जो चीज़ें यूज़ करोगे ना, उससे आप के बेबी को दिक्कत हो सकती है। तो प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा मैं आप लोग को क्या कहने जा रही हूँ। अगर आपको प्रेगनेंसी में कोल्ड की प्रॉब्लम हो रही है तो विक्स बिल्कुल भी मत लगाइएगा। बहुत सुना है और मैंने देखा भी है, बहुत से लोग दूसरों को विक्स लगाने की रेकमेंड करते हैं कि अगर आप प्रेग्नेंट है और आपको कोल्ड हो रहा है तो कहते हैं आप नेक पे और नोज पे विक्स लगा लीजिए। बट प्रेगनेंसी में विक्स नोज पे या गले पे बिल्कुल भी नहीं लगाना है, क्योंकि विक्स गर्म होती है, विक्स की स्मेल भी बहुत तेज होती है। तो आप जो भी लगाओगे अपनी बॉडी पे वो कहीं ना कहीं आपके बेबी पे इफ़ेक्ट पड़ेगा। और विक्स की स्मेल तो बहुत ही तेज होती है, वो बेबी पे थोड़ा बहुत असर कर सकता है, बेबी स्मेल ले सकता है, जो उसकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। तो विक्स तो बिल्कुल भी नहीं लगाना है, ठीक है। ये दूसरी बात, अगर आपको कोल्ड हो रहा है तो आप कोशिश करिए कि मेडिसिन नहीं खाएं। अपने आप से मेडिसिन लेके नहीं खाना है। किसी ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि क्या मैं एंटीबायोटिक मेडिसिन ले सकती हूँ, तो मैं आपको यही बोलना चाहूँगी, कोल्ड में कोई मेडिसिन नहीं लेनी है। सीधे आपको अपने डॉक्टर से बात करनी है और डॉक्टर से भी यही बोलना है कि मुझे कोल्ड कफ की प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कोई सिरप लिख के दे दीजिए। उनसे मेडिसिन की बात मत करिए, क्योंकि मेडिसिन आपको इफ़ेक्ट करेगी, आपके बेबी को इफ़ेक्ट करेगी, लेकिन सिरप इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करता है। ज़्यादा मेडिसिन आपके बेबी को इफ़ेक्ट करती है। सिरप आपको फ़ायदा करेगा, आपके गले को फ़ायदा करेगा, लेकिन मेडिसिन तो सीधे पेट में जा रही है। सिरप भी पेट में जा रहा है पर सिरप नुकसान नहीं करता, लेकिन मेडिसिन बहुत गर्म होती है, वो नुकसान करती है, चांसेस होते हैं। तो जब भी आप अपने डॉक्टर से बात करें, डॉक्टर को यही बोले कि डॉक्टर आप मुझे कोई सिरप रेकमेंड कर दीजिए। अगर मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं तो मैं आपको बताती हूँ, जिस हॉस्पिटल में मैं दिखाती थी, जिस डॉक्टर को मैं दिखाती थी, उस दिन वो डॉक्टर नहीं थी, तो उनकी जो सीनियर डॉक्टर थी उन्होंने मुझे देखा तो उन्होंने मुझे सिरप रेकमेंड किया, उन्होंने मुझे हिमालय का सिरप रेकमेंड किया। आप देखेंगे ज़्यादातर डॉक्टर हिमालय का ही सिरप रेकमेंड करते हैं, क्योंकि हिमालय का सेफ रहता है प्रेगनेंसी के टाइम। तो जब मेरी डॉक्टर आई तब मैंने अपनी डॉक्टर को बताया कि मेरे को जब कफ और कोल्ड था तो मेरी डॉक्टर ने मुझे हिमालय का सिरप रेकमेंड किया। तो उन्होंने सबसे पहले ये पूछा कि कितनी बार बोला है उन्होंने लेने के लिए, तो मैंने कहा उन्होंने एक दिन में 2 बार लेने के लिए बोला है और बोला है कि रोज़ लो। तो उन्होंने साफ बोला नहीं, रोज़ लेने की ज़रूरत नहीं है और एक दिन में सिर्फ 1 बार लो और अल्टरनेट डेज लो, और कोशिश करो
गर्म पानी पियो और गार्गल करो और स्टीम लो, गर्म पानी की स्टीम लो। बेटर है कि स्टीम लो, गर्म पानी की स्टीम लो। जरूरी नहीं है कि आपको पानी में कोई ऑयल वगैरह डालना है या विक्स डालनी है, कुछ नहीं। नॉर्मल वाटर में हल्का सा सेंधा नमक, अगर सेंधा नमक नहीं है तो काला नमक डाल के उसकी स्टीम लो, वो बेटर है। कोशिश करो कि आप सिरप भी अवॉइड करो। तो आप देखिए, जब मेरी डॉक्टर इतना कह सकती हैं, मेरी डॉक्टर सिरप के लिए इतना कह सकती है, तो मेडिसिन तो दूर की बात है। तो इसलिए मैं आप लोग से कह रही हूँ, अगर आपकी डॉक्टर मेडिसिन लिखती है तो उनसे कहिए कि नहीं, सिरप लिख दीजिए। और सिरप को भी रोज लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड और कफ हो रहा है तो आप रोज सिरप ले सकती हैं, लेकिन अगर आपको कम है तो अल्टरनेट डेज लीजिए। एक खास बात मैं आपको बताती हूँ, अगर आपको कोल्ड हो रहा है तो आप स्टीम लीजिए। स्टीम लेने से पहले जो आपने पानी गर्म किया है उसमें ना नींबू की कुछ बूंदे डाल दीजिए। आप नींबू की बूंदे डाल के स्टीम लेंगे ना, तो आपको एक तो रिफ्रेशमेंट फील होगा और आपकी जो नोज ब्लॉक है वो भी ओपन अप हो जाएगी। तो कोशिश करिए कि नींबू डाल के ही स्टीम ले, तो उससे आपका माइंड भी रिफ्रेश होगा, बॉडी भी रिफ्रेश होगी, और जो आपकी कोल्ड की प्रॉब्लम है ना उसमें भी आपको हेल्प मिलेगी। आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग के साथ 2-3 टिप्स ऐसे शेयर करने वाली हूँ जिसको आप अपने कफ या कोल्ड की प्रॉब्लम में यूज़ करोगे तो 2 या 3 दिन के अंदर आपका कोल्ड और कफ बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगर आप लोग को जानना है वो टिप्स क्या है तो प्लीज़ क्या करना है, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आप लोग कुछ जानना चाहते हो। वो वाली वीडियो में 1 या 2 दिन के अंदर जल्दी से लेके आऊंगी। और तब तक मैंने जो इस वीडियो में बताया है उसको ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। जाने से पहले ये बात जरूर बताना चाहती हूँ कि कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम में कुछ भी अपने नाक पे या गले पे मत लगाइएगा, क्योंकि अगर कुछ भी लगाएंगे तो वो आपके बेबी पे इफ़ेक्ट कर सकता है। आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मुझसे कुछ भी पूछना है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक देना मत भूलिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, और क्या करना है साथ में, शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टेक केयर एंड बाय बाय।